रिकॉर्डिंग कर बैठ तू। अच्छा तो देख सकते हैं Redmi 5 है। उड़ा रहे ना, दिखाओ, इसे मत कर। ले इधर रस्सी तुमको देखने दे। वीडियो Redmi 5 है। देख सकते हो। ओपन इट नाउ। ऊपर से अभी देखिए डब्बा कटेगा। डब्बा कटेगा, काला पड़ रहा है अंदर में छोटा सा। ऊपर गए, छोड़ो, कोई कुछ नहीं बोलेगा। मेरा रिकॉर्डिंग करेगा। गाड़ी रिकॉर्डिंग सेफ्टी की तरह। अगर रिकॉर्डिंग फोड़ने देना बे। उगले तान लिए देना दे, फोड़ने देना। अभी हम पूरा सब फोड़ देंगे। डब्बा वैसे काटना पड़ता है। हाँ तो पूरा सील पैक रहता ना। गजब दिख रहा है, क्लियर। देख सकते हैं क्या Redmi 5 और क्या 5A पूरा नाम बोलो। देख सकते MI हैं। Xiaomi ब्लैक कलर में। जो काला कलर उठ गया। अरे ठीक है, मोबाइल ठीक है, मोबाइल को कोई दोष नहीं। डब्बा कितना बड़ा फोन है। देखना बे, सूरज ने स्टार्टिंग मत करना, स्क्रीन की तरफ से गिर जाए। तो ठीक तो तुम बोल रहा था ले। ओए तो सिल्वर है लग रहा था। ठीक ठीक, आगे खोल उसका क्या क्या अंजर पंजर पकड़े इसको प्लेट। मोबाइल नहीं खुलेगा। पता रहने देना, बाद में खोल लेना। नहीं बे तो अजीब टाइप का दिखेगा। ला बे, अब आगे का मत खोल देना तुरंत। यहाँ चिपका दे। लगाया देख सकते हैं मी का आ गया लोगो। अरे उसको भी नहीं छोड़े मुझे। वीडियो में एयरफोन तो रहता नहीं है। लग नहीं रहता है। चार्जर रहेगा और ये नहीं है क्या लेकिन वीडियो स्टॉप कर दे रहा था। टू एम्पायर का कर दे। और डब्बा दिखाना। इसको दे रख खोल देता, रखता नहीं है कुछ। सेटिंग तो पूरी वीडियो कर रहा है। उस दिन जैसे मोटा काम लोग किए थे ना वैसे ही। कौन होता? दीपक का सब कुछ जब तक साउंड बंद हुआ। अब बस रसीद दिखाएंगे। कितना एमएच का है? You're ready to the rock. आज पूरा खुश। हुआ इतना दिन का वो नहीं, दूसरा दिन नहीं लिया बोले क्या जानते हो? ये ले दूसरे दिन नहीं लेवल के? हाँ, तो मेरे काम बोले थे, इसको नहीं लगा तो मेरे को दे दिया। इसको बोला था। ये नहीं मालूम, उसका दोस्त बोला छोड़ कैंसिल मार दो। तो मेरे पास ये रात को है नंबर भी था। दिन हम तो देने ले उसका दोस्त बोला कि नहीं लेंगे तो तुमको फिर बोला है। कहाँ क्या गया रसीद था? नहीं देखा तू? कहाँ रसीद दिया ही कहाँ तू? सब ला रहे हो। रसीद दे रहा हूँ। 50 रुपये काट के बड़ी जो दिखे हो। क्या क्या फोन लिया? दे। तो तेरा कैमरा उस साइड दे, कैमरा उधर हो गया ना। इतना बेईमान फादर। इसको वो हटा। कचरा रहा। कहाँ देख रहा नेट चलाएगा सबसे। ले उसको अपडेट कर।